अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, क्या आप में से भी कभी किसी को खांसी मुसलसल रहती है? सारा दिन आप खांसते रहते हैं और ख़ास तौर पे इस तरह की खांसी फिर आपको रात को भी तंग करती है। अब आपने सिरप लिए, आपने लोजेंजेस लिए और पता नहीं क्या-क्या आप इसके लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसके बावजूद आपको कोई फ़ायदा नहीं होता। तो दरअसल वजह ये होती है कि आप गलत तरीके से आप इलाज कर रहे होते हैं अपनी खांसी का, या किया जा रहा होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगा कि खांसी होती क्यों है? आपको जो खांसी है वो कौन-सी किस्म की है? और ख़ास तौर पे वो साथ क्या घरेलू काम है जो आप घर में ही कर सकते हैं, घरेलू टोटके आप उसे कहते हैं, होम रेमेडी आप उसको कहते हैं, कि जिसकी वजह से आपकी ये खांसी बेहतर हो जाएगी। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और इस सिलसिले में जिस सूरत-हाल को सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि क्या खांसी कोई बीमारी है कि जिसको आपको फ़ौरी तौर पे रोक देना चाहिए? क्योंकि खांसी जो है वो बीमारी नहीं है, बल्कि आपके जिस्म का एक रिफ्लेक्स मैकेनिज़्म है। रिफ्लेक्स मैकेनिज्म से क्या मुराद है कि ये आपकी हिफाजत के लिए एक ऐसी चीज़ को आपका जिस्म पैदा करता है जिससे कुछ चीज़ों से वो निजात चाहता है। जैसे कि हो सकता है कोई डस्ट जो होता है, गर्दो-गुबार, उससे उसको बाहर निकालना चाहता हो। म्यूकस जो होता है, रेशा, उसको बाहर निकालना चाहता हो खाँसी के ज़रिए आपका जिस्म, या फिर इन्फेक्शन को। इसलिए ये सोचना कि क्योंकि कफ या खाँसी एक बीमारी है तो उसको फ़ौरी तौर पे बंद कर दें, एक तो ये गलतफ़हमी है जिसको आपको क्लियर करना चाहिए। और बहुत सारे लोगों का के ज़हन में ये बात आती है कि उनकी खाँसी के इलाज का ताल्लुक इस चीज़ से होता है कि कितनी शिद्दत के साथ उनको खाँसी होती है। दोस्तों, ऐसा नहीं है। आपकी खाँसी का जो इलाज होता है वो इस चीज़ पे है कि आपको किस किस्म की खाँसी है। क्योंकि बुनियादी तौर पे 2 किस्म की खाँसी होती है। एक को हम कहते हैं ड्राई कफ़ या खुश्क खाँसी। जैसा कि नाम से ज़ाहिर होती है कि ये ड्राई होती है, खुश्क होती है, इसमें रेशा या म्यूकस नहीं बनता, इसमें आपके गले की इरिटेशन होती है और ये खाँसी आपको रात को बहुत ज़्यादा तंग करती है। दूसरे किस्म की खाँसी को हम कहते हैं वेट कफ़ या प्रोडक्टिव कफ़। इसमें क्योंकि म्यूकस बनती है, रेशा बनता है, तो यही वजह है कि इसको हम प्रोडक्टिव कहते हैं, कि ये चीज़ उसको पैदा करता है। लेकिन इसके साथ-साथ ये आपकी चेस्ट में कंजेशन भी करती है। तो आपकी को किस किस्म की खाँसी है, तो उसके हिसाब से ही आपका इलाज किया जाता है। और दोस्तों, अगर हम बात शुरू करें उन 7 होम रेमेडीज़ की, जो आपकी मदद करते हैं जिन दिनों में आपको खाँसी का मसला हो, तो उसमें से सबसे पहले है कि अगर आप 1 गिलास नीम गर्म पानी का लें, एक वार्म वाटर लें और उसमें 1 चम्मच शहद का शामिल करें। अगर आप इसको पीते हैं रोज़ाना तो इससे आपको 2 फ़ायदे मिलते हैं। एक तो आपका गला जो है उसको राहत मिलेगी, और ख़ास तौर पे जो इरिटेशन तंग कर रही होती है और आप बहुत इरिटेट हो रहे होते हैं, आपका गला जो है वो दुख रहा होता है, तो उसमें बहुत ज़्यादा आपको मदद मिलती है उसको कम करने में। तो नीम गर्म पानी के अंदर 1 चम्मच शहद डाल के ज़रूर इस्तेमाल करें। और ऐसे तमाम दोस्त के जिनको खाँसी भी हो और उनको या तो रेशा बाहर ज़्यादा निकलता हो, या फिर उनको तंग करता हो, और उनके या फिर उनके साँस की नालियों में फँसा हुआ और उनको साँस लेने में थोड़ी दिक्कत हो, तो उनको चाहिए कि वो भाप की अहमियत को समझें। कि जब आप स्टीम लेते हैं, यानी आप भाप, एक बर्तन में पानी गर्म करें और जब भाप बनती है तो उसको ज़ाहिर है चूल्हे से हटा के साइड पे रख के और सर पे टॉवल रखें और इसको इन्हेल करें इस स्टीम को। जब आप स्टीम को अंदर लेके जाते हैं तो रेशा जो रुका हुआ होता है आपकी सांस की नालियों में, तो उसको ये यानी कि ढीला बना देती है, ये लूज़ कर देती है, ये बारीक कर देती है, ये वहाँ से बाहर निकलने के काबिल बना देती है, और जिसको आप कफ आउट कर देते हैं, खाँसी करके बाहर निकाल देते हैं। इससे रेशा भी निकल जाता है और इससे आपकी सांस की नालियाँ भी खुल जाती हैं, तो भाप ज़रूर लें। और तीसरा काम जो आप कर सकते हैं अपनी खाँसी को बेहतर करने के लिए, कि आप अदरक की चाय या कहवा बना के ज़रूर पिएँ। कुछ टुकड़ा लें, 2 इंच का, 1 इंच का छोटा टुकड़ा ले लें और उबलते हुए पानी में कुछ देर के लिए इसको बॉयल करें और फिर आप छान के पिएँ। क्योंकि जब आप जिंजर टी, अदरक की का कहवा या चाय पीते हैं तो उससे ना सिर्फ ये कि सोजिश कम होती है, इन्फ्लेमेशन कम होती है, बल्कि ये जो बार-बार आपको खाँसी उठती है जिसको हम कफ रिफ्लेक्स कहते हैं, तो उसमें भी कमी आती है। तो क्या हल्दी दूध भी किसी तरह से उन लोगों को फ़ायदा देती है कि जो जिनको खाँसी हो? वैसे तो हमने देखा है कि मसल्स का जिनका मसला होता है, जोड़ों का मसला होता है, तो उनको तो फ़ायदा होता है। लेकिन खाँसी जिनको होती है उनको भी बहुत फ़ायदा होता है। और इसकी बुनियादी वजह क्या होती है? क्योंकि जो टर्मेरिक है या हल्दी है, इसके अंदर एंटी माइक्रोबियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं। आम ज़ुबान में क्या इसका मतलब है कि ये सोजिश को भी कम करती है और जरासीम की ग्रोथ को भी रोकती है। तो जिसकी वजह से वो लोग के जिनको सोजिश होती है, खाँसी उसके नतीजे में जन्म लेती है, या फिर उनको जरासीम की वजह से होती है, तो दोनों सूरतों में फ़ायदा होता है। तो हल्दी दूध का इस्तेमाल भी ज़रूर करें। और इसके बाद बारी आती है एक ऐसे काम की जिसको तकरीबन सारे लोग ही पहले से जानते हैं, कि अगर आपको खाँसी हो रही है, और ये क्या वजह होती है कि जब लोग गले उनके ख़राब होते हैं, उनको इरिटेशन
इन्फेक्शन हो रही होती है, तो नीम गर्म पानी में नमक डाल के जब आप गार्गल्स करते हैं तो आपकी इन्फेक्शन को कम करने में मदद मिलती है, आपके गले को राहत मिलती है। और ख़ास तौर पे जो रेशा होता है और जिसकी वजह से आपको बार बार गला ख़राब महसूस होता है, तो उससे निजात मिलती है। तो कोशिश करें कि दिन में एक बार ख़ास तौर पे या 2 दफ़ा नीम गर्म पानी में नमक थोड़ा सा डाल के उसके गरारे ज़रूर करें। एक और चीज़ जिसके बारे में बहुत कम लोगों को अंदाज़ा होता है कि जब आप इन दिनों में जब आपको खांसी चल रही होती है, आपको रेशा है, रेशा निकालने में दिक्कत है, तो एक इसकी वजह ये होती है कि आप पानी कम पीते हैं, क्योंकि जब आप पानी कम पीते हैं, आपके जिस्म में पानी की कमी होती है, तो उसके नतीजे में जो रेशा बनता है, उसके अंदर भी पानी कम होता है, तो वो गाढ़ा होता है, थिक होता है, वो आपके जिस्म के साथ, श्वास की नालियों के साथ जुड़ा होता है, निकालने में दिक्कत आती है। लेकिन जब आप पानी की कमी का शिकार नहीं होते, मुनासिब पानी पीते हैं, हाइड्रेशन का लेवल अपना ठीक रखते हैं, तो उससे यही जो रेशा है, ये थिन या पतला होता है और इसको बहुत आसानी से आप निकाल सकते हैं। तो कोशिश करें में जिन दिनों में आपको खांसी है और गर्मियों के मौसम में 2.5 से 3 लीटर पानी पिएं और सर्दियों में कोशिश करें कि 8 से 10 गिलास ज़रूर पिएं। और सबसे आखिरी चीज़ भी बड़ी सादा सी है कि जिसको अपना के आप अपनी खांसी की शिद्दत को कम कर सकते हैं। अगर तो आप रात को सोते वक़्त अपने सर को बिल्कुल फ्लैट या हमवार सतह पे रखते हैं, तो इससे आपको खांसी ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि आपके गले का इस तरीके से वो जो यानी लेटने से पोजीशन बनती है। लेकिन अगर रात को सोते वक़्त आप तकिया रखते हैं, अपने सर वाली साइड को थोड़ा-सा ऊँचा रख लेते हैं, तो उससे आपको बार-बार खांसी कम नहीं होगी ज़्यादा और आपकी नींद भी ख़राब नहीं होगी। तो ये वो आखिरी घरेलू काम है जो करने से खांसी की शिद्दत से आप बच सकते हैं। और दोस्तों, वीडियो के बिल्कुल आखिर में हम बात कर लेते हैं कि वो कौन-सी गलतियाँ हैं जो लोग करते हैं जब उनको खांसी होती है, और वो कौन-सा वक़्त होता है कि जब बहुत ज़रूरी हो जाता है कि अपने डॉक्टर के पास जाएँ। कौन सी गलतियाँ लोग करते हैं कि जब वो उनको खांसी होती है, लेकिन वो बगैर किसी से मशवरा किए डॉक्टर के और एंटीबायोटिक लेना शुरू कर देते हैं, यानी जिसकी ज़रूरत नहीं होती। दूसरा, अगर ऐसे लोग के जो पानी का ख्याल नहीं रखते और सिगरेट पीते रहते हैं खांसी के दिनों में, इसी तरह से ठंडी बोतलों का इस्तेमाल करते रहते हैं, और वो खांसी जो रेशे को बाहर निकालती है, उसके लिए वो दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं जो खांसी को रोकती हैं, जिसको हम एंटीटसिव कहते हैं। यानी जिस रेशे को हमारा जिस्म निकालना चाहता है, तो वो एक ऐसी दवाई लेंगे कि वो रेशा बाहर निकलना ही ख़त्म हो जाए, जिससे मसला ज़्यादा ख़राब होता है। तो ये वो गलतियाँ जो नहीं करनी चाहिए। किस वक़्त डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है, वो वक़्त के जब आपका जो खांसी है उसको 2 से 3 हफ्ते से ज़्यादा हो चुके हों, आपके थूक के अंदर खून आना शुरू हो जाए, खांसी के साथ बहुत ज़्यादा बुखार रह रहा हो, वज़न कम हो जाए, या फिर आपको सांस की तकलीफ शुरू हो जाए, तो ये वो वार्निंग साइन होते हैं कि अगर खांसी के साथ हैं कि आपको अपने डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों, आपको ये भी पता चला होगा कि घर में क्या करके आप खांसी की शिद्दत को कम कर सकते हैं, और बाकी मालूमात भी आपको खांसी के बारे में मिली होंगी। वीडियो को लाइक करें, अच्छा सा कमेंट करें, शेयर ज़रूर करें, और नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबा दें।